हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही छोटी सी एक वीडियो क्लिप लेकर आया हूँ। आई होप कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, कमेंट कर देना भाई को। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बीच में घंटे का बटन है वो भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो बने रहे अपने दोस्त राज के साथ।